गांव के पास घना जंगल था। हर रात एक खूंखार भेड़िया वहां से निकलकर गांव में आता और किसी न किसी लड़के को उठा ले जाता। धीरे धीरे गांव वालों में डर फैल गया। लोग रात को घर से बाहर निकलना बंद कर दिए थे। कई परिवार ने अपने बेटों को सुरक्षित जगह भेजने लगे। एक दिन गांव के बुजुर्गों ने पंचायत बुलाई और तय किया कि अब चुप बैठना मौत को दावत देने जैसा है। गांव के वीर नौजवानों ने योजना बनाई। उन्होंने जंगल के किनारे जाल बिछाया और आग के मशालों से घेरेबंदी की। जब भेड़िया आया तो गांव वालों ने मिलकर उसे घेर लिया। बड़ी जद्दोजहद के बाद वे उसे मार गिराने में सफल हुए। गांव में फिर से शांति लौट आई।